लोगों के कुछ गजब के कारनामे जिसको देखकर आप अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे। मैं नहीं मानता। नंबर 1, मुझे भी इतना अमीर बनना है कि मैं अपनी कार को गेट के बाहर नहीं बल्कि गेट के ऊपर लगा सकूं। एक बार दिला दे। नंबर 2, ये है बढ़ती आबादी का नतीजा जिसके कारण ऐसे ऐसे घर बनते हैं। नंबर 3, ये है दुनिया के सबसे खतरनाक पुलिस और उसके खतरनाक हथियार। नंबर 4, उधार भी क्या गजब की चीज है, पहले लेने वाला गिड़गिड़ाता है उसके बाद देने वाला। बात तो सही है। नंबर 5, अब इन लोगों का जुगाड़ देखिए, भले ही हैंडपंप घर के बाहर हो लेकिन पानी घर के अंदर ही गिरेगा। नंबर 6, अब सरकार भी इन लोगों का क्या करे, सरकार चुनौतियों से नहीं इन जैसे डैश से परेशान है। समझ गए ना? नहीं। नंबर 7, ऐसा हेयर कटिंग का दुकान कहाँ है भाई, मुझे भी अपने वाले यहीं से कटवाने हैं। मैं नहीं बताऊंगा। नंबर 8, मार्केट में लॉन्च हो गया है न्यू कार डिजाइन्ड बाय MRF टायर। नंबर 9, यहाँ इन दोनों में कुछ महत्वपूर्ण बातें चल रही है, कृपया कोई इन्हें डिस्टर्ब ना करे। अच्छा। नंबर 10, यह है पापा की परिया जो उड़ ना सकी तो क्या हुआ, गिर तो गई ना। तो दोस्तों, आपको इनमें से कौन सा वाला ज्यादा फनी लगा कमेंट करके जरूर बताएं, और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।